दोस्तों आज है 23 फरवरी और अभी बज रहे हैं शाम के 4:15 और हम जा रहे हैं जंगल की तरफ। देखते हैं, मौसम बिल्कुल साफ़ और खुला हुआ। देखते हैं कि बाहर जंगल वाले रोड पर कैसा माहौल है और रोड पे ट्रैफिक वगैरह कैसा चल रहा है। सब कुछ वैसे तो स्मूथ ही है समझे, बाकी और रात दोस्तों यहाँ बहुत ज़बरदस्त कॉलिंग थी, बहुत 100% यहाँ आसपास कहीं बाघ था। 100%। हम लोग तो खैर बाहर निकल के गए नहीं, लेकिन 100% यहाँ आसपास कहीं बाघ था। सुबह गए भी थे हम कि शायद पगमार्क हों, पगमार्क तो नहीं थे, लेकिन हिरन वगैरह के भागने के निशान बहुत थे, तो शायद हो सकता है। लेकिन कॉलिंग तो वो 100% बाघ की थी, मतलब स्पॉटेड डियर की कॉलिंग थी और पक्की कॉलिंग थी वो। दोस्तों ये बर्ड देखिए, मुझे इसका नाम तो नहीं पता, लेकिन बहुत खूबसूरत लग रही है। शायद ना दिख रही हो, हाँ, उड़ते हुए थोड़ा थोड़ा। ये देखिए, है बहुत खूबसूरत। और ये बहुत सारी हैं, देखो उधर भी है। ये चलिए आगे चलते हैं। पानी ठंडा हो गया। ये चल रहा है, देखो पानी साफ, ये साफ है पानी। अभी आया भाई साहब ये। ना ना ना, ये चलता है। अरे देखो ना, हाँ अभी आया भाई। अच्छा, यहाँ पे कहाँ? हाँ नहीं नहीं सही है, अभी आया है, ये अभी आया है। हाँ देखो, ये सब यहाँ बंद पड़ा हुआ था, हाँ ये अभी आया है। ये भर रहा है ये यहाँ से भी चलता है, वहाँ से चलता है, देखो। भाई पानी इसमें कहीं जा रहा है नहीं। हाँ वो वैसे जा रहा होगा ना। घर से आता बना लगे रखा है। हाँ यहाँ से होता है हाँ ना, वो नीचे है। पानी तो आ रहा है, हैं? गड्ढा हो जाए ना कहीं पे, ये बीतता पानी भर जाएगा, खूब नहा ले। अरे आराम से, अच्छा खासा पानी आ रहा है, ये पानी आ रहा है, साफ सुथरा पानी आ रहा है। ये देखो एक जगह कहीं गहरा गड्ढा कर दे वहीं पानी हाँ, इकट्ठा हो अरे जाएगा। वो वहाँ है तो सही, वो इतना गहरा फिर भी नहीं। सारा नहीं नहा तो सकता ही है वहाँ आदमी, हाँ नहा सकता है, आराम से नहा सकता है। हवा चल रही है। नहाने के बाद जो हवा लगेगी ना पानी, पता कुछ ना होगा।